चले बाय बाय। चल मिल लेने दे उनको। चलो बेबी चलो, मेरे पास आओ, आप मेरे साथ आओ, इधर आओ मेरे साथ। अरे पटाखे चल रहे हैं, देखो किसी की लगता है मैरिज है, उसमें पटाखे चल रहे हैं। कितने सुंदर लग रहे हैं पटाखे तो देखो। और आप टॉफी खाओगे आप? अब चलेंगे। ये ठाठा करते हैं। हाँ ये ठा ठा कर रहे हैं मेरे बच्चा। टॉफी खाओगे आप? मुझे बताओ पहले। देख ऐसे उसको बुला रही थी। हाँ हाँ, इसको प्यार कर लो, इसको प्यार कर लो। अब नहीं इसके पापा। चलो चलो चलो। ये नहीं कुछ कहेंगे। आज ऐसे ही बुलाता है, उसे कुछ अच्छे लगते हैं। क्या था ये? और आज ही की है, इतनी बार आया है ये मेरे साथ। वो उसका ध्यान रखो, थोड़ा गिर ना जाए मम्मी। खेलना है आपको डॉगी के साथ? हाँ ऐसे नहीं, हाथ पकड़ के चलो। रुको रुक, चल खेल रहे हैं वो डॉगी के साथ। वो देख खेलता है, ये खेलने दे, खेल लो बेबी। वो तो बेचारा डर रहा है मुंह। चलो चलो चलो, हाथ ऐसे नहीं, भागना नहीं। आजा आजा आजा, खेलने दे, खेलने दे। इधर आओ, इधर आओ, गोबर है, इधर आओ। बाय बाय। बहुत प्यारा बेबी है ये, बहुत बहुत बार आता है मेरे साथ। कल दे देंगे। रोहर उसने देखा नहीं था, फोन में बिजी था। अगर दूर से देख लेता है ना मुझे, भाग के आता है। ध्यान रखे करो मैं जब किसी को लेकर आते हो। ये तो फर्स्ट टाइम की है ब्राउनी। बात नहीं है, जब काट ले तो फिर भरोसा कोई जानवर का। ये तो फर्स्ट टाइम की है, ये कभी नहीं करते, तो खेलते हैं ये वेट करे करो आप थोड़ा। बता रहा हूँ। हाँ नहीं नहीं कोई नहीं। ब्राउनी तो बहुत खराब है। कल को कोई हादसा हो जाए फिर कौन सुन तो ले, ब्राउनी ने फर्स्ट टाइम ऐसे किया। मूर्ख ने ऐसे बोतल फेंक रखते रहो, क्या मूर्ख इंसान है। कुत्तों के ही ना लग दे तुम्हें। उधर फेंक दे प्लाट में। वहाँ मारेंगे ना, चोट लगेगी इनके। प्लाट में फेंक दे। नहीं आजा, बस आजा, फेंक दे, फेंक इसमें के अंदर कर दे। कालू आया, कालू को बिल्कुल डर लगता है। वही ठीक थी ये घंटे वाली, आज तो वो चली थी। ओरिजिनली ठीक है, ऐसे तो अच्छा। प्रीति मम्मी ने कोई वॉइस मैसेज भेजा था। कालू में इमोशन था बहुत ज़्यादा। खेल देख ले इनके। अरे मेरे बच्चे को खेल ऐसे देखो, मत काटो भाई। खेलते हैं ये, काटते नहीं ऐसे। देख देख खेल रहे हैं ये आपस में। कालू को देखो, छोटू और मोनू क्यों भाई ऐसे आए ले मिले बच्चे। खेलते हैं ये, देख ऐसे खेलते कालू को हैं। देख लो। और ये मेरा कालू है, छोटा सा कौन बैठा था। पूंछ नहीं हिलाता ना जब कुत्ता, तो प्यार नहीं। अब पूंछ हिला रहा था। रुक जा रुक जा। तेरी ड्रेस से मैच कर रहा है ये तो ऋषि। देखो पूंछ इसकी हिल रही है, इट मींस प्यार कर सकते हैं। अगर नहीं उनको तो नोटिस करना कभी। बस बस तभी लीडर को ज्यादा प्यार नहीं करना चाहिए। ब्राउनी की भी नहीं पूंछ हिल रही थी उस टाइम, ध्यान देते हैं जब गुरुवारत हो। कब क्या करें बताएं आंटी को। चल उधर से चलते हैं। बताना क्या, बिस्किट लेना है, खत्म हो गया। ले आओ फिर। आप भी चलो साथ में। मैं भी चलूं। डोला का ये मुझे लग रहा है कटोरी इस प्लाट में कहीं है जहाँ ये बैठे थे।
हाँ सच कह रही है ऋषि ने। दिखी क्यों नहीं फिर मुझे वो? मैं थक जाऊंगी, मैं आंटी के सीटर पे हूँ, ले आ तू। आ जाओ भाई आ जाओ, आ रहा है ऋषि। जबरू आ रहा है देखो। ओ जबरू आ गया, देखो जी हमारा जबरू। सेम छोटू की तरह। हाँ हाँ, इधर आ जा लाइट में। प्यार भी कर रहा हूँ। इधर आ जा, इधर आ जा। देख रहे हैं वो भी। क्या हो गया पीछे? क्या हो रहा है इसको? पहले सिर पे चढ़ाया, फिर ऐसे होता है कोई? अंधेरे में खड़ा हो, इधर आ जाना लाइट में। बस यहाँ पे आ जाओ, चोट लग रही। दे इसको भी। वो देख रहे हो, ये रखना पड़ेगा उन्हें। बस जबरू कपड़े बंद कर देता, जबरू चल रहे। तेरा ही तो लाड अब लिया आप क्यों करवाऊंगा? नहीं। मारूंगी मैं। नहीं ऐसे नहीं करेगा वो। आजा इधर भी चढ़ो। उसको पता है। इधर मान जा। इधर चढ़ो भाई। ना क्या करूं मैं इसका? तो पूरा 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 प्यार करना होता है जबरू को। क्या करा जाए इसका? ट्रू लव है इसको, जबरू को तो ट्रू लव। अभी रहा उन पे हाँ बीच बीच में। चलो बस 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 बस, अब नहीं, बस बस बस। चलो जब चलो, मैं इस साइड से आता ही नहीं। गुड नाइट। क्योंकि यहाँ से करता है। चलो चलो गुड अरे नाइट। चढ़ेगा क्या करूँ जब मैं कम मिलता हूँ मैं। उतर। और उधर कौन है? जैसे मून में हम तुरंत जबरू भी मुझसे पागल एरिया ना होते हैं ना अपना। दिखा रहा है अभी मेरा ही है ये तो। जबरू जो भी मेरे साथ चलेगा भाई। दिखाता है अभी कि मेरा ही है ये तो।
जब यार ज्यादा प्यार कर रहा है अब समझा मैं। हाँ हाँ, इनको दिखाने नहीं तो के रोज लिए, कहाँ इतना चढ़ता है। इनको दिखाना था अब ना, घुरा भी रहा बीच में तभी साथ। इनको दिखाना है ना, बहुत खराब है। अरे मेरा मून भी देखो, शिव देख रहा था ना, तुम्हारे बैठा हुआ देख रहा था ना। लंगदू को अच्छा तो किशमिश है। उनके लिए मैं अपना बिस्किट छोड़ा देखो। अरे मेरा बच्चा, खा लो ना। उधर कौन भौंक रहा है? चलिए देखिए ना, भी ये भी इसके हैं, पता तो है गली के, और इनको भी दिखा दूँ भी मैं कौन हूँ। वो कौन है? लंगदू होगा। बेबी गुड नाइट, ओके चलो। अच्छा हाँ, अभी क्या इतनी जल्दी? हाँ चलो बेबी गुड नाइट, ओके मिलते हैं फिर कल। मेरा बच्चा सो जाओ अब, चलो सो जाओ। बहुत प्यारा बच्चा है। बहुत प्यारा। ये किसी को कुछ नहीं बोलता, इसको बच्चों को भी नहीं कहते हैं कुछ। इसको कोई छोटू तो चिढ़ के मारे का। कोई मतलब नहीं है इसको। बहुत प्यारा बच्चा। छोटू तो चिढ़ के मारे उनको काटता है। चलो बेबी, मेरे है से ना, बच्चा। गुड नाइट, ओके गुड नाइट।